तो आज मैं इस प्रिंटर का यूज करके पैसे छापने वाला हूँ। ऐसा ही पैसा होगा। क्या सच में हम इस प्रिंटर की मदद से पैसे छाप सकते हैं या फिर नहीं? तो चलो सबसे पहले हम इस प्रिंटर में पानी की प्रिंट निकाल करके देखते हैं कि ये किस तरह की दिखाई देती है। तो यार इस कागज में तो पानी की बिल्कुल भी प्रिंट नहीं निकली है, एकदम ब्लैंक है। तो चलो अब की बार आग की प्रिंट निकाल करके देखते हैं। इसके लिए मैंने इस प्रिंटर के स्कैनर के ऊपर एक कांच रखा है ताकि हमारा प्रिंटर जले ना। बिल्कुल रिस्क नहीं लेने। और जब मैंने इस प्रिंटर में आग लगा करके आग की प्रिंट निकाली तो ये कुछ इस तरह की दिखाई दे रही है। तो चलो अब पैसे की प्रिंट निकाल करके देखते हैं। इसके लिए मैंने 500 का नोट इस प्रिंटर में रख दिया है और लिटरली पैसे की कुछ इस तरह की प्रिंट निकली है जो दिखने में बिल्कुल असली जैसे लग रहे हैं। लेकिन आप ऐसा कुछ भी ट्राई मत करना।